इमेजिन करो तुम कहीं जा रहे हो और रोड साइड पर एक बंदा चिल्ला रहा है कि नाइकी एयर जॉर्डन ले लो, तो तुम क्या सोचोगे कि ये कॉपी ही तो होंगे। पर नाइकी के शोरूम में भले ही कॉपी रखे हो, पर आपकी इतनी हिम्मत नहीं होगी कि आप उन्हें कॉपी बोल दो। आपको लगेगा कि यही ओरिजिनल है। मतलब जो चीज़ ईजिली मिल जाती है उसकी लोग वैल्यू नहीं करते। इंसान अपना वक्त इसलिए ख़राब करता है क्योंकि वो फ्री है। अगर टाइम भी रेंट पर मिलता तो उसे कोई वेस्ट नहीं करता। थोड़ा और मोटिवेशन चाहिए तो फॉलो करके आईडी चेक कर लो।